अन्य समाचार पर नजर करीशुं तो कोल्ड ड्रिंक कफ सिरपथी बाळकोना मौतनो मामलो सुप्रीम कोर्टे जाहेर हितनी अरजीने न राखी मान्य। अरजी पर सुनावणी करवानी सुप्रीम कोर्टे पाड़ीना सीबीआई तपासनी मांगने सुप्रीम कोर्टे फगावी दीधी। सोलिसिटर जनरले अरजी पर विरोध व्यक्त कर्या बाद कोर्टे अरजी फगावी छे। सोलिसिटर जनरले अरजीनो विरोध कर्यो हतो ने त्यारबाद आ अरजी फगाववामां आवी। राज्यो आ मुद्दे गंभीरताथी काम करी रह्यानो सरकारनो दावो छे। वकील विशाल तिवारी द्वारा दाखल कराई हती जाहेर हितनी अरजी। तो झेरेली कफ सिरपने पगले मध्यप्रदेश और राजस्थान में कुल 26 बाळको तेमनो जीव गुमाव्या हता। त्यारे वकील विशाल तिवारी द्वारा समग्र मामले एक जनहितनी अरजी सुप्रीम कोर्ट में दाखल कराई हती अने सीबीआई तपासनी मांग करवामां आवी हती। साथे ज अरजीमां जणावायुं हतुं कि सिरपमां उपयोगमां लेवाता डायथिलीन ग्लाइकोल अने इथेनिल ग्लाइलोन जेवा झेरीला रसायणोना वेचाण पर कड़क नियम बनाववामां आवे। बे जवाबदार कंपनीओना लाइसेंस रद्द करवामां आवे अने बजारमांथी तेमना उत्पादनो परत खेंचवामां आवे। एक ड्रग रिकॉल पॉलिसी बनाववानी पण अपील करवामां आवी हती जेथी भविष्यमां आवी कोई घटना न बने। आ मामले सोलिसिटर जनरल तुषार मेहताए विरोध व्यक्त कर्यो हतो, जे बाद कोर्टे अरजी फगावी दीधी छे। सोलिसिटर जनरले जणाव्युं हतुं के तमिलनाडु अने मध्यप्रदेश जेवा राज्यो गंभीरताथी काम करी रह्या छे अने आ कामगीरीने ओછી न आंकी शकाय।